भारत न्यूजीलैंड का चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का सेमीफाइनल मैच इस दिन को ना होकर के अब इस दिन को भारतीय समय अनुसार 2:30 से खेला जाएगा। दोस्तों आप भी जानना चाहते हैं कि अब कौन से दिन को यह सेमीफाइनल मैच खेला जाएगा, तो इस वीडियो को एक लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन वाले घंटे को ऑल पर सेट करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि इस समय चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का मैच खेला जा रहा है, जिसका सबसे रोमांचक मैच भारत और पाकिस्तान टीम के बीच में खेला गया था, जिसको दोस्तों भारतीय टीम 6 विकेटों से जीत चुके हैं और पाकिस्तान टीम को चैंपियंस ट्रॉफी 2025 से बाहर कर दिए हैं। लेकिन अब दोस्तों भारतीय टीम का अगला मैच न्यूजीलैंड टीम के साथ में है, जो कि पहले तो 1 मार्च को खेला जाना था, लेकिन दोस्तों बारिश के कारण ये मैच यानी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का सेमीफाइनल मैच 2 मार्च वाले दिन को खेला जाना है, जो कि दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में भारतीय समय अनुसार 2:30 बजे से शुरू होगा। बाकी दोस्तों आज के छोटे से वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी और मजेदार खबर के साथ जल्द ही। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।